हाय गाइस, कीर्ति हियर एंड वेलकम टू माय चैनल मम्मा सुपर किड्स। आज मैं आप लोगों के सामने एवोकाडो की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ एंड फॉर दोज हु इज नॉट अवेयर अबाउट एवोकाडो देन आई विल शो यू। इसका जो शेप होता है वो पेयर शेप्ड का होता है। इसका टेक्सचर अंदर से बटरी और क्रीमी होता है। इसे सुपर फ्रूट कहा जाता है और इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होते हैं, जैसे कि इसमें एक गुड फैट होता है जो हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को लो करने में हेल्प करता है। सेकंड, इट हैज मोर पोटेशियम देन बनाना, मोर फाइबर। इसमें बहुत सारे विटामिन होते हैं जैसे विटामिन के। एंड द बेस्ट थिंग इज दैट कि ये हमारी के बेबी के ब्रेन डेवलपमेंट में हेल्प करता है। इसकी वजह से ये मेरे घर में 2-3 टाइम्स तो बन ही जाते हैं वीक्स में। सो मैंने सोचा क्यों ना ये रेसिपी आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। तो लेट्स सी रेसिपी। मैं आप लोगों के सामने जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो बहुत ही सिंपल एक ब्रेकफास्ट रेसिपी है, एवोकाडो टोस्ट। तो चलिए इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। ब्रेड, एवोकाडो, ब्लैक पेपर, लाइम एंड सॉल्ट। हमारा फर्स्ट स्टेप है ब्रेड को टोस्ट करना। और यहाँ पे मैं होल व्हीट ब्रेड यूज कर रही हूँ। इसकी जगह आप कोई सा भी ब्रेड यूज कर सकते हैं। ब्रेड टोस्ट करने के लिए यहाँ पे मैं हल्के से घी यूज कर रही हूँ। मैं ब्रेड को तवा में टोस्ट कर रही हूँ। इसके जगह आप टोस्टर भी यूज कर सकते हैं। अब ये देखिए हमारा ब्रेड जो है वो लाइट ब्राउन हो चुका है, यानी कि हमारा ब्रेड रेडी है, ये टोस्ट हो चुका है। बहुत ही स्मूथ होता है एवोकाडो। इस तरीके से ये मैश हो गया। अब हम इसमें डालेंगे पिंच ऑफ सॉल्ट और लाइम जूस। आप यहाँ पे ग्रीन चिली है या हैलापिनो है, इस वक्त डाल सकते हैं, लेकिन मैं इस तरीके से आप अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। देन आप इस पर ब्लैक पेपर स्प्रिंकल। ये जो टोस्ट मैंने आज आप लोगों के सामने शेयर किया है ये है क्लासिक टोस्ट। ये ऑप्शनल है आप पर कि आप इस पर कैसा टॉपिंग करना चाहें। आप इसके ऊपर टॉपिंग पे आप चेरी टमेटो भी यूज कर सकते हैं, आप हैलापिनो या ग्रीन चिली भी यूज कर सकते हैं, या तो आप पोच एग भी यूज कर सकते हैं। टिप ऑफ द डे। हमारा सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है कि हम जब भी एवोकाडो काटते हैं उसके बाद वो बहुत ही जल्दी ब्राउन हो जाता है। तो हम अपने लेफ्ट ओवर एवोकाडो को कैसे स्टोर करके रखें, तो मैं आपको इसकी टिप्स बताती हूँ। ये जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरे ये हाफ एवोकाडो बच चुका है। तो मैंने एक बोल लिया, इस बोल पे मैंने कोल्ड वाटर यूज किया है, कोल्ड वाटर डाल दिया है और ये हाफ एवोकाडो को इस तरीके से मैंने पानी में डिप कर दिया। ये एवोकाडो को अब आप फ्रिज में रख सकते हैं और ये 24 आवर्स तक आपके एवोकाडो बिल्कुल भी ब्राउन नहीं होंगे। अब हमारा सेकंड रेसिपी स्टार्ट करते हैं, एवोकाडो पराठा। इसके लिए हमने लिया है व्हीट फ्लावर, जिंजर, 2 एवोकाडोस, 1 लाइम, हमें लाइम जूस की जरूरत होगी, 1 ग्रीन चिली, सिलेंट्रो, सॉल्ट एंड क्यूमिन सीड पाउडर। तरीके से आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं फिर से ग्रीन चिली नहीं डाल रही हूँ, एज योर प्रेफरेंस आप इस पे ग्रीन चिली डाल सकते हैं, लेकिन मैं ग्रीन चिली अवॉइड कर रही हूँ। अब आप इस पर धीरे धीरे व्हीट फ्लावर डालते जाइए और इसे मिक्स करिए। एक साथ आप कभी भी इसमें व्हीट फ्लावर मत यूज करिएगा। अब इस तरीके से आप अपने फ्लावर रेडी कर लीजिए और इसे एटलीस्ट 5 मिनट का रेस्ट करने दीजिए। करने के बाद इसके हम छोटे छोटे बॉल्स बना लेते हैं।
थोड़ा सा व्हीट फ्लावर लेके इस पे डस्ट करके पराठे को रोल कर लीजिए। रेडी। और इसे अब प्री हीट तवा में डाल दें। अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ से थोड़े थोड़े बबल स्टार्ट हो गए, तो अब हमें यहाँ पे फ्लिप कर देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे गोल्डन स्पॉट्स हो गए। इसके मतलब है कि आपकी रोटी एक साइड से सेक चुकी है। अब इस पॉइंट पे आप घी अप्लाई करिए। Guacamole recipe. Ingredients are 1 avocado, 2 tablespoons of tomato, 2 tablespoons of diced onion, 1 tablespoon of cilantro and lime juice. ये इस तरीके से ये अच्छे से मैश हो गया। अब आप इसमें लेमन जूस डाल दीजिए। अब इसमें आप अराउंड 2 टेबलस्पून डाइस्ड टोमेटो, अराउंड 2 टेबलस्पून ऑफ डाइस्ड अनियन, around 1 tablespoon of cilantro and pinch of salt. Now ready. यहाँ पे फिर से आप चिली डाल सकते हैं, जो कि मैंने नहीं डाला हुआ है क्योंकि मेरे बच्चों का ये फेवरेट है। They love avocado. इसे आप अच्छे से मिक्स कर दीजिए और ये हमारा गुआकामोले रेडी हो गया। अब इसे एक सर्विंग प्लेट पे निकाल लेते हैं। और अब मेरा सेकंड टिप है कि हाउ टू स्टोर गुआकामोले। वैसे तो हमारे घर में गुआकामोले बचता ही नहीं, फिर भी आप लोग के लिए एक टिप्स बताती हूँ। ये जैसे कि मेरा गुआकामोले बच गया, तो इसे हम एक बॉक्स में डाल लेंगे और इस गुआकामोले को अच्छे से फ्लैट कर लीजिएगा, ताकि बिल्कुल अच्छे से आप इसे स्पून की हेल्प से बिल्कुल फ्लैट कर लीजिए। फ्लैट होने के बाद आप इस पर ठंडा पानी डाल दीजिएगा और फिर इसे फिर से क्लोज करके आप फ्रिज पे 1 दिन के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं। फिर आपको जब भी इसे यूज करना हो तो आप बॉक्स को फ्रिज से निकालिए। उसके बाद इसके वाटर को, जितने एक्सेस वाटर है उसको अगेन आप मिक्स करके सेकंड डे यूज कर सकते हैं और ये बिल्कुल फ्रेश रहेगा, बिल्कुल भी ब्राउन नहीं होगा। Hope so you like my recipe and tips. If you like my recipe then give thumbs up and subscribe and don't forget to press the bell icon, जिससे आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आ जाएंगे। Thank you, bye bye.